आज हम लोग कहाँ पे जा रहे हैं घूमने? कहाँ पे जा रहे हैं घूमने? आज हम लोग चेरापूंजी जा रहे हैं इसके साथ। ये लेने मिलेगा। यहाँ पे भी एक बिल्ली है, उसके लगी हुई है। चेरापूंजी जाए। फर्स्ट व्लॉग मैंने रिकॉर्ड कर लिया है, वो 14 मिनट की वीडियो है। मैं 12 मिनट की करके फिर उसे अपलोड कर दूँगा। उसको देखने के बाद ये वाली देख रहा हूँ, ठीक है। चलो अभी सब लोग तैयार हो रहे हैं। मैं तो नहा धो के तैयार भी हो गया, बाकी कोई नहीं हुआ, तभी वेट करना है। तो वी आर हियर और अभी हम लोग कुछ देर में चेरापूंजी ये है मेरे भाई। मैं डाल दूंगा ऐसे मजाक नहीं कर रहा, मैं सही में डाल दूंगा। मैं उनकी बहन और आई गेस ये शायद इसको पोस्ट भी कर सकते हैं, तो आई डोंट केयर, मुझे क्या कर जो करना है। अरे हाँ, एक और चीज़, फ़ोन चेंज हो गया तो थोड़ी सी क्वालिटी में चेंजमेंट आएगा। अब इनको एक नया फ़ोन मिल गया है एंड ये है S22 Ultra और पापा जी ने S23 ले लिया है, तो अब उनका फ़ोन मुझे मिल गया। पहले बिना फ़ोन के थे, तो फ़ोन मिल गया। था। ओह, नहीं मिलना चाहिए तो। स्टॉपेज लिया हम लोगों ने, गाड़ी ऊपर खड़ी और जा रहे हैं, इसलिए कि हम में से एक इंसान को थोड़ा सा वॉमिटिंग हो रहा, तो मतलब पेट दर्द हो रहा था, और वहाँ पे एक पार्क है। पर्सन मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ
किटी किटकैट का 3rd जनरेशन न्यू। ना इधर से माजी पहाड़ों से साफ दिख रहा है, साफ। देखो नॉर्मल सा स्टॉपेज लिया था, यहाँ पे ये दिख गया। हाँ तो ये एक छोटी सी नाली दिख रही है, यहाँ पे भी छोटी सी है। वो नदी किस चीज़ की जा रही है, क्या बस ये तो नहीं। हाँ हमें क्या सीख मिलती है, पानी से पंगा नहीं, और जिनको हाइट से डर लगता है डिस्क्लेमर मत देखना। इसका क्या नाम? It's a crazy. फैंसी देखो, फैंसी तो बोला है सबके लिए। मैं बोलूँगा ये बहुत सारे लोग हैं, सबके हिसाब से मैं बस अपने मतलब लोग बना रहा हूँ। Guess what? मैं हो गया, मैंने बहुत अच्छे अच्छे फोटोज खींच लिए हैं और अपनी वीडियो के एंड में करता हूँ तुम्हें दिखा रहा हूँ। और पहुँच गए, पापा जी नहा लिए, वहाँ पे अभी जो लोग हमारे साथ आए थे उधर हैं, बाकी लोग चेंज करने गए। मैं बेचारा नहीं नहाया, मुझे पसंद नहीं है ये सब। ओके मतलब ठीक है, तो अभी थोड़ी देर में पहुंचेंगे। मेरे फ़ोन की चार्जिंग भी कम हो गई है, मेरा अमाउंट है भाई, मैं भी ज़्यादा कैमरा यूज़ कर रहा हूँ। बाकी वही अरे वो तो 8 के वीडियो मस्त आ रही थी। तुम लोग इतने देखो, ये ब्लॉग एक्चुअली यहाँ पे शायद ख़त्म हो जाएगा और साउंड बजेगा और फोटोज दिखाई देंगे, तो तुम वो देखो। बाय।